हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में करने वाले हैं नॉइज़ ब्लूटूथ हेडफोन की अनबॉक्सिंग और रिव्यू। तो दोस्तों वीडियो में अंत बने रहिए। साथ में दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए तो यार चैनल को सब्सक्राइब भी करते चलें। तो चलिए इससे दोस्तों बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप 1000 से 1500 की रेंज में एक अच्छे ब्लूटूथ हेडफोन खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं नॉइज़ के ब्लूटूथ हेडफोन के बारे में दोस्तों, जो कि आपको 1000 से 1500 की रेंज में ऑनलाइन और ऑफलाइन कहीं भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, बाद में बात करेंगे कुछ फीचर्स के बारे में। तो चलिए दोस्तों करते हैं अनबॉक्स अपने ब्लूटूथ हेडफोन को।